नमस्कार आता एका दिवसावर नवरात्र उत्सव चालू होत आहे तो उत्सव चालू होण्या अगोदर चार महिन्यापासून वसईमध्ये केटीवाडी हॉल ह्या ठिकाणी रायझिंग स्टार ह्या नवरात्र ग्रुप जे नवरात्र कशी खेळावी आणि गरबा कसा खेळावा ह्याबद्दल प्रशिक्षण दिले जाते आणि हे प्रशिक्षण देणारे दोन्ही शिक्षक या ठिकाणी आपल्या सोबत आहेत हे आता आपल्याला काय सांगत आहेत ते आपण ऐकूया आपका नाम और आप क्या बोलेगी uh, मेरा नाम हिया शाह है और ये मेरा पार्टनर सार्थक फाफड़िया है और हम दोनों एक ग्रुप चलाते हैं राइजिंग स्टार uh, गरबा ग्रुप एंड uh, हमने कॉलेज हम कॉलेज में दोनों पार्टनर थे और हमने साथ में डिसाइड किया था कि हम लोग ऐसा गरबा ग्रुप बनाएंगे और हमारा ऐसा प्लान था कि हम लोग और ग्रो करें और लास्ट ईयर में हमारा 15 या सिक्सटीन इतने ही स्टूडेंट्स थे और ये साल हमारे 75 डबल सेवेंटी फाइव टू एट्टी स्टूडेंट्स हो गए हैं तो वही हमारे लिए इतना प्राउड मोमेंट है कि उसके साथ बच्चे लोग के साथ साथ हमने लेडीज को भी इतना मोटिवेट किया ग्रो करने के लिए और बच्चे लोग को भी इतना मोटिवेशन दिया है हम लोग ने कि वो प्लेटफॉर्म पे आके उन लोग शाइन कर सके उनका टैलेंट तो बस हमारा यही है और नेक्स्ट ईयर हम लोग और उनको मोटिवेट कर और, और आगे लेके जाए हमारा यही प्लान है बस yes. तो अब गए चार महीने से इनको सिखा रहे तो कौन से कौन से गाने पे और कौन सा कौन सा डांस सिखाया है हमने डाकला सिखाया है डाकला देन uh, टेटूडो जो रिसेंट सॉन्ग है उसमें हीट सिखाया है देन uh, जो जो बेसिक स्टेप्स रहते हैं तो वो ये सब अलग अलग चीजें हैं फाल्गुनी पाठक के सॉन्ग है आदित्य गढ़ के सोंग हमने सिखाया है तो आप लोग को सिखाते समय बच्चे लोग को सिखाने में और बच्चे लोग की मम्मी को सिखाने में किसको के अड़चन का अलग अलग क्या लगा Uh, मम्मी लोग को सिखाने में मतलब थोड़ा उनके एज के हिसाब से उनको थोड़ा ध्यान देने में है बट उन लोग ने जो कैचअप अच्छा किया है उनके एज के हिसाब से जो इन लोग खेलते हैं आप देखोगे तो वेरी नाइस एंड जो बच्चे लोग हैं वो भी उन लोग आंटी लोग से भी ज़्यादा कैचअप अच्छा करते हैं फास्ट उनके एज के हिसाब से और उन लोग ने भी जो कैचअप अच्छा, आधे बच्चे जो ऐसे भी है जिसको आता ही नहीं है गरबा और जो अभी अभी सीखे हैं तो उन लोग भी इतना अच्छा कर रहे हैं तो बस हमको ये और आगे लेके जाना और और अच्छा करना है इसे। हम एक साइड से बोल सकते के हमारे ग्रुप को देख के बस ऐसा ही है अभी यहां को वाले लोग भी अपने साथ के है बच्चों लोग में आप, क्या, आपका नाम क्या और क्या बोलूँ अच्छा मेरा नाम शिषिका पटेल है और मैं ये कहना चाहूंगी कि, कि लास्ट ईयर के कंपेयर से हम हाँ लोग और ज्यादा टीचर्स के क्लोज आ गए एंड दे आर वेरी फ्रेंडली विद अस उन लोग ने हमको हर हिसाब में सपोर्ट किया है और हमको हर डायरेक्शन में गाइड भी किया है आपको सबसे अच्छा डांस किस कौन सा अच्छा लगता है, के अंदर? Okay. नाम क्या है? मेरा नाम है और मेरे को गरबा में सबसे अच्छा ये लगता है कि सब फ्रेंड्स जैसे लगते है कोई भी अलग नहीं लगता है आप अभी सीखने के बाद खेलने वाले हैं? गुजराती परिवार सब एक साथ में गुजराती परिवार में जाने वाले हैं हाँ तो उधर गए साल आपको कुछ प्राइज मिला था हाँ साल मिला था हम लोग को ये साल तो और मिलेगी हाँ ये साल आगे जाएंगे ओके, ओके। अभी अपने साथ में बच्चों लोग के साथ में बच्चों लोग के मम्मी वो भी इधर डांस करने आए हैं। वो क्या बोलना चाहते हो देखते यस आपका नाम और आप आ... मैं पूजा गुमराह हम लोग गुजराती है वैष्णव है और हम लोग कन्हैया की भक्ति करते हैं तो मुझे बहुत बचपन से बहुत शौक था कि मैं भी ऐसे रास का गरबा ऐसे सब करूं। लेकिन 20, 21 साल से मतलब मैं मेरी शादी हो गई थी तो मतलब मैं मुझे लगा कि फ्री कभी टाइम मिला ही नहीं है तो आज मेरी एज 49 है तो मैं जब नया नया ज्वाइन किया तो ये <laughs> या दीदी ये ने, या दीदी ने पूछू कि मैंने आवड़ से एम तो मैंने कीधु कि तमने તમને આવડી પણ મને મારા કરતાં વધારે વિશ્વાસ અને દીદી પર છે કે એ લોકોએ એટલું વ્યવસ્થિત અને એટલું ઈઝીલી મને જે શીખવાયડ છે કે જે હું એ લોકોનો ઉપકાર કોઈ દિવસ નહીં ભૂલું અને એટલું વ્યવસ્થિત અને બહુ બહુ માસ્તર શીખવાયું છે કે જે જલ્દી આપણને અપ કરી શકે નહીં તો આજે ફિફ્ટી ની એજ પર મને એમ હતું કે હું ડાન્સ નહીં કરી શકું ખાલી હું નોર્મલ જરાક આમાં આમ કરી શકીશ પણ એ લોકોએ મને ગ્રાઉન્ડમાં નાચવા જેટલી સક્ષમ બનાવી એના માટે હું એ લોકોનો ખૂબ ખૂબ આભાર માનું છું અને મને રાઇઝિંગ સ્ટારની હું આપનું નામ ઓર આપ ક્યા બતાઈગી મેરા નામ શીતલ તારક મહેતા હે ઓરિજિનલ ઓરિજિનલ તારક મહેતા હે ઓર મેં યહાં પે ગરબા શીખને આઈ થી મુજે સ્ટાર્ટિંગ મેં એસા લગા કે મેં इतना नहीं सीख पाओगी नहीं अच्छा सिखाएंगे लेकिन यंगस्टर है बहुत अच्छा सिखाए और मैं तो कहूँगी हम तुम्हारे साथ हैं आप जब इधर सीख रहे थे तो उन्होंने कभी आपको जोर से चिल्लाया कभी ऐसा लगा कभी नहीं कभी, कभी नहीं।, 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 नहीं किसी नहीं। को भी नहीं चिल्लाया बहुत प्यार से सिखाया है तो दस बार सिखाया है मेरे को क्योंकि मैं तो भूल ही जाती मेमोरी मेरी बहुत है ऐसे मतलब तो मतलब मैं भूल जाती थी तो भी वो लोग ने एकदम मतलब अच्छी तरह से सिखाया है अभी अपने साथ में सबकी नानी है वो भी बात करना चाहती क्योंकि उनके बच्चे इधर अपने बच्चे के बच्चे इधर है उनके साथ में डांस कर रहे हैं तो वो क्या बोलती है और कितना जोश में वो डांस करती है वो भी देखना है राइजिंग स्टार हेपी रियली रियली सार्थक ने सही में कमाल कर दिया है सार्थक कर दिया है हमारे जीवन को जो हम लोग इतने अभी तक बाहर नहीं निकले थे बाहर निकल के फर्स्ट टाइम हम लोग ने ऐसा खेला है और हम लोग चाहते हैं गुजराती परिवार में हम लोग खेले और हम लोग प्राइज जीते <laughs> तो अभी आपने देखा इधर जो बच्चे लोग तो बच्चे लोग बच्चे की माँ आनी दादी आनी। नानी सब लोग एक साथ में डांस करने सीखने आ रहे हैं नवरात्रि नौ दिन का होता है लेकिन नौ दिन के नवरात्रि के साथ में चार महीने से ये लोग का इधर डांस सीखना उनका सबका बॉन्डिंग और साथ साथ में लोग को ऐसा लग रहा है कि अभी नवरात्रि नौ, नौ दिन का नहीं हमारे लिए तो चार महीने की नवरात्रि है ऐसा लगती है आज अपने सोबत दूसरा दोन महिला दिखी है आम्ही खूप खूप आभारी आहोत सार्थक आणि हियाचे की आम्हाला एह, हा प्लॅटफॉर्म त्यांनी दिला खूप वर्षापासून एक इच्छा होती की एक ग्रुप जॉईन करू आणि गरबा खेळू या या दोघांमुळे आम्हाला खूप एक चांगला प्लॅटफॉर्म मिळाला आणि खूप आनंदात आहो त्यांच्या डान्स करू तुम्ही इथे आल्यानंतर तुम्हाला कधी असं वाटलं की हे गुजरातील काय घेतात आम्हाला खेळता येत नाही शिकवण्याचं सर्व काही तुम्हाला एकदम चांगल्यापैकी त्यांनी आम्हाला शिकवलंय खूप डेडिकेशन त्यांना विचारलं तरी ते न कंटाळता आम्हाला सांगत होते की नाही तर आम्हाला अगदी अजून सांगणार बाजूला घेऊन शिकवणार आम्हाला एकदम व्यवस्थितपणे आता आता आपल्यासोबत मां एनजीओच्या अध्यक्षा गीता आयरे मॅडम देखील आहेत आ, आ, या, जी, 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 ते देखील ऐकूया नमस्कार मी इथे आली सार्थक आणि या ह्यांचं म्हणजे जे परफॉर्मन्स जे आहे त्यांनी शिकवलं ते बघण्यासाठी आणि खरोखरच आनंद वाटला कारण इथे पन्नासहून म्हणजे त्यांनी सांगितलं पंच्याहत्तरहून जास्त मुलं आणि महिला इथे शिकत आहेत आणि त्याहून ह्यांनी सांगितलं की आम्ही महाराष्ट्र आहेत गुजराती आहे आणि दुसरी कास्टचे पण आहेत जे इन्व्हॉल्व झालेले आहेत आणि ते गरबा खेळण्यासाठी रेडी आहेत आणि एक म्हणजे कसं सगळ्यांना असं वाटतं गरबा खेळत असं काहीतरी वेगळं आपल्याला स्टेप्स पाहिजे आणि त्या हिशोबाने खेळायला म्हणजे हल्ली कसं साधा स्टेप्स कोणालाही आवडत नाही आणि शिकायचं तेच बोलतात त्यांनी पण सांगितलेलं की आम्ही पन्नास वर्ष उलटलं आता शिकू की नाही अशी शंका असते पण ते शिकवून घेणं म्हणजे हे सार्थक आणि याचा हातात होतं त्यांनी ह्या लोकांना तसं स्वतःचा ह्याचा म्हणजे गुजराती परिवारमध्ये डान्स करू शकतात त्या हिशोबाने त्यांना मोल्ड केलेलं आहे त्यामुळे मी खरोखरच या दोन रायझिंग स्टार्स आहेत खरोखरच नाव पण एवढा सुंदर ठेवलं हो आहे रायझिंग स्टार्स त्यांचा खरोखरच मी खूप आभारी आहे की त्यांनी खूप छान शिकवलं आहे थँक्यू आपल्यासोबत एक छोटी मुलगी देखील आहे ती काय सांगते ते ऐकूया आपण माझे ये वर्षात खूप फ्रेंड्स बनले आणि ये वर्षात मी खूप मला मजा आली कारण की एकदम फनी स्टेप्स होते आणि मला हे स्टेप्स खूप आवडले थँक्यू हिया दीदी आणि सातक थँक्यू तर आपण बघितलं ह्या ठिकाणी लहान मोठ्याचं मराठी अमराठी गुजराती अशा काही न करता सर्वांना एकत्रित करून अगदी चांगल्या पद्धतीने ह्या लोकांना सर्वांना गरबा शिकवलेला आहे आता आपण येणाऱ्या दोन दिवसात बघणार आहोत हे लोक गुजराती परिवार इथे गरबा खेळण्यासाठी जाणार आहेत आणि हे कशा पद्धतीने गरबा खेळणार आहेत आणि कशा पद्धतीने हे लोक प्राईज देखील जिंकणार आहेत कारण गरबा खेळणे हे फक्त गरबा म मजे नसताना ह्याच्यामुळे आपला शारीरिक व्यायाम देखील होत असतो आणि चार महिने ह्यांचा फक्त प्रॅक्टिस नाही तर ह्यांचा शारीरिक व्यायाम देखील झालेला आहे त्यामुळे ह्या ठिकाणी गरबा खेळणे हे शरीरासाठी आवश्यक देखील आहे वसई लाईव्ह न्यूजसाठी दिलीप डाबरेसह धनंजय ठाकूर वसई नमस्कार